ये पेन आता है, हाँ यही है ना। हाँ लंबा सांस खींचो, सांस छोड़ दो, छोड़ दो। हाँ ढीला। डॉक्टर दिवाकर, तो मेरे साथ आज दानिश है। दानिश गदरपुर से मेरे पास विजिट करने के लिए आए और आज पहला ही सेशन मैंने दिया है जिसमें मैंने 3-4 दिन की थेरेपी करवाई है। तो दानिश अपने अपर बैक से ज़्यादा ये काफ़ी टाइम से सफ़र कर रहे थे। हाँ तो काफी दानिश टाइम। बताइए ज़रा, सेशन के बाद कैसा लग रहा है? अब तो पहले से बहुत अच्छा लग रहा है, पर दर्द तो काफी था मेरे आज। पर पहले दिन ही आके इतना रिलैक्स मतलब हो गया, तो अब ऐसा लग नहीं रहा दोबारा आऊंगा यहाँ पर मैं। अच्छा। पर आना तो है ही मुझे, क्योंकि बहुत आराम मिला मुझे यहाँ पर आके। तो अभी कितने सेटिस्फाई हुए यहाँ से? बहुत।